तो गाइस छोटे से ब्लॉग में गाइस आज तुम्हारे भाई का बर्थडे है गाइस और हम आए गाइस मॉल घूमने। और ये मॉल का नाम है गाइस OX मॉल। और गाइस और मेरे साथ मेरे मामू वगैरह हैं, मेरे मामा वगैरह हैं जो कुछ फोटो खिंचा रहे हैं। मामा है और गाइस जैसे कि मैं मॉल घूमने आया और मॉल में आपको और देख सकते हो गाइस ये एंट्री गेट है। यहाँ चीज़ जो है ना बहुत प्यारे पता और वो यहाँ फोटो शूट हो रही है, फोटो शूट कर रहे हैं। और आज तुम्हारे भाई का बर्थडे है गाइस और गाइस हम इस मॉल में घूम रहे हैं और ये देख सकते हो इधर नहीं आ रही इतना बड़ा मॉल है गाइस। और अभी हम ऊपर भी जाएंगे गाइस, ऊपर चले मैं ऊपर दिखाऊंगा। ये मेरे मामा गाइस देख सकते हो। और अभी मैं ऊपर जाऊँगा, ये नीचे का फर्स्ट ग्राउंड है जैसा आपको बताते हैं कि ऊपर जाएंगे गाइस। और देख सकते हो गाइस ये है। आपको ये कमेंट होगा कि ये सेब कैसा लगा, मस्त लगा ऐसी चीज़ ये है। तो गाइस ये देखो ये मेरे मामा गाइस ये सीधे क्या है, ये हमारी पूरी फिल्म गाइड ठीक है। अभी हम आगे को जा रहे हैं तो आगे में दिखलाता हूँ गाइस ठीक है। मेरे ब्लॉग में आप बने रहिए, देखो ये बड़ा यूनिक मॉडल है। यहाँ गोल्ड वगैरह मिलते हैं, यहाँ गोल्ड वगैरह गाइस मेरे पीछे मॉल है गाइस देख सकते हो कितना बड़ा। और ये देखो ये नीचे सामने बंद करना चाहिए। मेरे पीछे बहुत बड़ी टीवी है गाइस देख सकते हो। लेंस के बारे में मतलब जो लेंस लगाते हैं आपको ना उसके बारे में गाइस। और गाइस चश्मे इतने महंगे गाइस मैं आपको दिखाती हूँ बैग में देखिए चश्मा है गाइस देख सकते हो। और गाइस अभी हम ऊपर जाएंगे और ऊपर में आपको दिखाऊंगा गाइस ये देखो मतलब जो मॉल कहते हैं ना बड़ा खतरनाक मॉल है गाइस। ये इस मॉल का अगर आपको घूमना हो देखना इस मॉल का नाम OX मॉल है और ये पुरानी दिल्ली में पड़ता है ठीक है। तो वो हमारा भाई गिफ्ट कोई खैचा वो भी नहीं लगा हमारा भाई मैं बड़ा वीडियो डालूंगा ना इसका मैं डालूंगा। हमारे सामने ये मेरे मामा वगैरह हैं ये देखो। और गाइस आगे ऊपर जा रहे हैं से ऊपर हुए वाली दिखता है इसमें यहाँ देखो कैंटीन यहाँ है गाइस कैंटीन वगैरह तो देख सकते हो कैंटीन वगैरह है। और गाइस मेरे पीछे कैंटीन है ठीक है। मेरे ब्लॉग में ऐसा जैसा आपको बताते हैं कि ऊपर जाएंगे गाइस। और देख सकते हो गाइस ये है। आपको ये कमेंट होगा कि ये सेब कैसा लगा, मस्त लगा ऐसी चीज़ ये है। तो गाइस ये देखो ये मेरे मामा गाइस ये सीधे क्या है, ये हमारी पूरी फिल्म गाइड ठीक है। अभी हम आगे को जा रहे हैं तो आगे में दिखलाता हूँ गाइस ठीक है। मेरे ब्लॉग में आप बने रहिए दिखाता हूँ। देखो ये बड़ा यूनिक मॉडल है, यहाँ गोल्ड वगैरह मिलते हैं, यहाँ गोल्ड वगैरह गाइस गाइस मेरे पीछे मॉल है गाइस देख सकते हो कितना बड़ा। और ये देखो ये नीचे सामने बंद करना चाहिए। क्रिसमस ट्री के पास खड़ा हूँ। और गाइस ये देखो ये हमारे सामने आप कमेंट में बताओ ये क्या है। वैसे इससे पता चलता होगा आपको कि ये लिफ्ट है, लेकिन गाइस अभी हम दूर से देखते हैं इसी से देख रहे हैं तो ये लग नहीं रहा है कि लिफ्ट है। लेकिन जो यहाँ का जो किसी ने बनाया हुआ है, जो यहाँ का बनाने वाला है बंदे ने बहुत मेहनत लगाई है बनाने में। यहाँ एक चिप के ऊपर से बनाई है गाइस। और गाइस यहाँ मॉल बड़े महंगे क्या बताऊँ मॉल बन गया देखना गाइस। तो गाइस देख सकते हो ये आगे भी बहुत बड़ी बड़ी कैंटीन है गाइस। और ये है और गाइस ये लिफ्ट है गाइस मैं बता रहा हूँ गाइस है लेकिन ना पता चलते कमेंट में बताओ ठीक है। ये लिफ्ट है गाइस दिखाता हूँ गाइस मैं अगर गाइस मैं आपको आगे से दिखाता हूँ। अरे लिफ्ट में
गाइस आप देख सकते हैं मेरे पीछे बहुत बड़ा स्क्रीन है। गाइस ये मामा लोग हैं, ये फोटो वगैरह खिंचा रहे हैं। और गाइस ये लोग गाइस अभी से गए थे, आपको मैंने बताया था। ये लोग गाइस फोटो खिंचाने के लिए हमारे पास मैं सोच रहा हूँ हम लोग वीडियो लेते हैं। आए हम घूमने, तो अभी इंडिया गेट जाएंगे गाइस। इंडिया गेट पे आपको मैं दिखाऊंगा जो घूमेंगे, चिल्ड्रन पार्क वगैरह में आपको दिखाऊंगा गाइस। और गाइस देख सकते हैं मैं तो आवाज़ गाइस मैं देख सकता हूँ मेरे पीछे एक सा गेट सा है गाइस। यहाँ देखो क्या जबरदस्त है गाइस, देखो ये गाइस देख सकते हो, देख रहा ना गाइस। और ये मेरे मामा लोग हैं, फोटो वगैरह खिंचवा रहे हैं। ये लोग ना बस फोटो करता है। मैं तुम्हारा भाई, तुम्हारे ब्लॉग लाने के लिए बस इतना करता, तुम्हारा भाई बताना। इतना ही छोटा है क्या? भाई देखो भाई, ये देखो ऊपर देखो भाई, ये इतना छोटा, ये देखो भाई टच कर सकता हूँ इसे, ये देखो भाई इतना छोटा, ये ठीक है ना भाई। और भाई देखो देख सकते हो ये गेम वगैरह का है, जो वहाँ है गाइस, ये गेम का है गाइस। आपने जो मैच पे देखा होगा गाइस, देख सकते हैं तो ऐसे करके खेलते हैं, देख सकते हैं। ये वाला टोकन लेना तब चलेगा गाइस। और गाइस ये वो वगैरह है। और गाइस हम अभी आगे जाएंगे, आगे आपको बताएंगे गाइस, ठीक है। और गाइस पीछे देख सकते हैं पुरानी वगैरह का पोस्टर वगैरह लगा गाइस, ये देखो गाइस। जिसने भी देखो वो वही समझता है गाइस। पीछे देख सकते हैं मेरे पीछे यहाँ से देख सकते हो गाइस, मामा वगैरह चीते कहते हैं। पीछे कितना बढ़िया लुक है। और सो व्यू देखो यहाँ की गाइस, जो यहाँ जो घूमने का जो हमारा हम लोग का प्लान था ना, वो हम लोग अभी इंडिया गेट जाएंगे, तो इंडिया गेट हम दूसरे ब्लॉग में दिखा देंगे गाइस। और आज के ब्लॉग में एंड करता हूँ, बाय गाइस, ठीक है। लेकिन देखो एक चीज़ और दिखाता हूँ आपको, ठीक है गाइस। अब खत्म करते हैं, बाहर जाना भाई, बाहर में आपको जाके दिखाता हूँ, फिर हमारा ब्लॉग बंद। ठीक है गाइस, बाहर जा रहे हैं, बाहर से दिखाता हूँ गाइस कैसा दिखता है।